हेलो दोस्तों, आप सभी को पता है आर्मी का एग्जाम आने वाला है। तो आज मैंने सबसे पहले की आर्मी क्लर्क की टाइपिंग। तो मेरी आई थी 30 वर्ड पर मिनट, बट टाइपिंग स्पीड 34 आई थी, नेट स्पीड 30 आई थी, एक्यूरेसी आई थी 88%। आप बताओ आपकी कितनी आ। और कमेंट बॉक्स में बताना किस किस ने फॉर्म अप्लाई किया है। अभी तो 20 दिन है, अच्छी हो जाएगी तब तो टाइपिंग स्पीड, और मेरी भी हो जाएगी। करीब एग्जाम में 40 वर्ड पर मिनट लेके जाना है। और किस किस का एडमिट कार्ड निकल गया ये भी बताना मुझे कमेंट बॉक्स में। ठीक है भाई। और आप देख रहे हो, और ऐसे मैं वीडियो बनाता रहूँगा टाइपिंग स्पीड की। और आप भी करो डेली 2 घंटे। मैं 1-1.5 घंटे शाम को करता हूँ, 1-1.5 घंटे सुबह करता हूँ। और ऐसे नहीं कर मिलते तो सॉन्ग सुन लिया करो, तब वो हेडफोन लगा के किया करो, तब और अच्छी आ जाएगी। और रनिंग कौन कौन कर रहा है ये भी बताना मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। ठीक है भाई।